नमस्कार मेरे प्यारे भाइयों। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि सर्दी का मौसम चल रहा है। ठंड के मौसम में आजकल बच्चे में बड़े सभी खांसी से परेशान हैं। खांसी चाहे कैसी भी हो, मलगम की हो, सूखी हो, काली खांसी हो, कुत्ता खांसी, कैसी भी खांसी हो, उसका मैं एक आपको अचूक उपाय बताता हूँ। आपको कुछ नहीं करना है। आपको पंसारे के यहाँ से छोटी पीपली ले आनी है और छोटी पीपली को ला करके उसका पाउडर बना लेना है। उसका पाउडर बनाने के बाद आपको शहद लाना है और शहद में जरा सी एक चुटकी भरी, जरा सी इतनी ऐसे भरी और उसमें चम्मच में मिलाई और सुबह खाली पेट और शाम को चाट ली। उसके 1 घंटा बाद पानी पीना है, 1 घंटा बाद खाना खाना है, कुछ नहीं खाना है। तुम उसको खाने से जिस दिन खाओगे तुम उसी दिन आपको आराम लगने लगेगा। अगर आपका गला भी दुख रहा है तो गला भी आपका सही हो जाएगा, खांसी एकदम शांत हो जाएगी। तो चारों तरफ की बात मैं बताते हुए मैं आपको खांसी की बेतोड़ दवाई बता रहा हूँ। दवाई और भी बताऊँगा, मैं और भी वीडियो डालूँगा, लेकिन हकीकत दवाई ये बढ़िया दवाई है, एकदम गले में जाते के साथ एकदम आराम करेगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए और आराम हो तो आप लाइक करें और सब्सक्राइब करें। मैं आगे भी आपके सेवा में ऐसी बना रहूँगा। जितना भी मेरे से हो सकेगा मैं आप भाइयों की सेवा करने के लिए हर तरह से पूरी कोशिश करूँगा। अच्छी से अच्छी दवाई, बढ़िया से बढ़िया दवाई मैं आपके सामने लाऊंगा, जिससे कि आप सभी का भला हो सके। जब सबका भला होगा तो हमारा भी भला होगा।